Hello and good morning to all. Am I audible to Okay. So, dear student, we will start our today's online session for OSA. As all of you know that yesterday we have started the new unit number 3 that you can observe on your screen, the structure of the process. Okay. Here, in the last lecture means yesterday, we have seen the process, state, and transition. Okay, so these are 9 states are there. These 9 states. What is mean by state? That already we clear. A state is the behavior of the system, any system, not only the process control subsystem, but any system is having a behavior. And that behavior is nothing but the state of that system. So like in our case, a process is also having a certain state. And we know that the 9 states are there. Okay. What are that? I quickly read it for you. The first one is the executing in the user mode. Second one is executing in the kernel mode. Third one is ready to run. Fourth one is sleeping in memory. Fifth one is ready to run, but in swap space. Sixth one, sleeping in swap space. Seventh one, preempted. Eighth one, newly created. And ninth one, the process executed the exit system call. That is, the process is in the zombie state. So these are all the 9 state of the process. Every process has to go through this 9 state. Har ek process ko isme se jana padega. Okay. While the process is executing in the operating system, at any time during its execution, the process can go through any one of this state. Any one of this state. So that is called as the process state. Now the next point that we have seen yesterday, that is a process state transition. And this is the transition diagram that is now in front of your screen. See here, the state transition diagram, okay, which consists of 9 state. And transition means what? Transition means switching from one state to another state. So yesterday very clearly, I have explained to you about this transition. Okay. So all these things are started with step number 8. That is nothing but the created with the help of fork system call, the process can be created. And then if the enough memory is available, then it goes to the ready to run state. If not enough memory is available, then it goes to the swap state. And then there is a swap out and swap in take place, and process again goes to the ready to run state. So ready to run state means the process now scheduled for execution, and kernel can execute it. During its execution, the interrupt can occur. During its execution, the system call can return the value and it can go to the user running state. During its execution, the process can return to the user. While returning to the user, the process, the kernel can preempt the process so that it can go to the preempted state, and from preempted state it again can reschedule so that kernel can execute it in another time. During the execution, the process can execute the sleep system call, so it goes to the fourth state, and in fourth state it can perform the swap in and swap out, that is called as context switch, permissible. And from sixth is again wake up, it goes to the ready to run state, and again it is scheduled for the kernel. So from fourth, you can execute the wake up. So again, the process can go to the third state so that it can reschedule by the kernel. And lastly, while executing in the kernel mode, the process can execute the exit system call so that it can go into the zombie state. Zombie state is the last state of the process. So dear student, I hope that this quick review, this quick recap, whatever I explained in 1 or 2 minutes, that you understand thoroughly, because yesterday we conducted two sessions on this topic. Okay, so
If any time you are having difficulty, you can contact to me. You can send the WhatsApp message, or you can also come to my cabin whenever the offline session begins. And the explanation about this straight transition is given below in this figure. You can I will upload these things on my LMS account, from where you can get these things easily. Okay. Now, after that, we have seen the kernel data structure. Two kernel data structure, that is nothing but the process table entry and the U area are there. Okay. So while a process is executing, अभी ऊपर जो हमने फिगर देखी है उसमें अगर प्रोसेस एग्जीक्यूट हो रही है, किसी भी एक स्टेट में अगर प्रोसेस अवेलेबल है, देन द कर्नल डेटा स्ट्रक्चर दैट कम्स इन पिक्चर. ओके, सो व्हाट इज द कर्नल डेटा स्ट्रक्चर? सो टू डेटा स्ट्रक्चर्स आर देयर. फर्स्ट वन इज द प्रोसेस टेबल एंट्री एंड सेकंड वन इज द यू एरिया. ओके, सो प्रोसेस टेबल क्या रहता है? प्रोसेस टेबल विच कंटेन द इंफॉर्मेशन दैट शुड बी एक्सेसिबल टू द कर्नल. Okay, so see here, my dear student, process table contain the information that should be accessible to the kernel. Process table mein jo information rehti hai, that is accessible by the kernel. And U area contain the information that should be accessible to the process. So that is a major difference between a process table and U area. प्रोसेस टेबल में जो कुछ रहता है दैट इज डायरेक्टली एक्सेसिबल बाय द कर्नल, एंड यू एरिया में जो कुछ रहता है दैट इज एक्सेसिबल बाय द प्रोसेस. ओके, सो दैट इज अ मेजर डिफरेंस. ओके, कब होगा एक्सेस? सो दिस विल बी एक्सेसिबल व्हेन द प्रोसेस इज अंडर रनिंग स्टेट. ओके, रनिंग स्टेट. एंड नाउ वी हैव वी कैन सी द व्हाट आर द फील्ड्स व्हिच आर देयर फॉर दिस process table. Okay, so you know, quickly I can recap all these things. State of the process, so we know that what is the state. Nine states are there. Anyone can be a state of that process here. Then it contains the what it contains. Second field, you can see it contains the field that allow the kernel to locate the process and its U area in the main memory or secondary storage. Okay, it contains the field that allows the kernel to locate the process and its U area in the main memory. Okay, aage kya dikha hai? This information is used to do the context switch to the process when the process moves from ready to run in the memory to the kernel running, or from state preempted to the state user running, or when swapping the process. Okay, so जब कभी भी kernel को ready to run state से kernel running में switch करना है, या फिर preempted state से user running state में change करना है, then the kernel can use the information. Which information? This second field information. What is there in the second field? This field allows the kernel to locate the process and its U area in the main memory or in the secondary storage. Okay, ye cheez aapko yaad rakhni hai, ye cheez aapko understand karni hai ki what is the second field. It locate the process and its U area in the main memory. Who will locate? Kernel will locate. Why it is locating all these things? Because it wants some information. Context switch kya rehta hai? Context switch mein kernel gets some information, enough information. ये हमने ये second unit में देखा है. अभी इसके बाद भी हम देखने वाले हैं what is the actual meaning of context switch. So whenever the context switch will take place, okay, then process locate or kernel locate the process and the U area in the main memory or in secondary storage device. Okay, third field. The third field is what? Several user identifier. The third field contains the several user identifier. What is the user identifier? User identifier is the UID and the PID, and it specifies the relationship of the process to each other. UID and PID ke information aapko milne ke baad, that specify the relationship of the process to each other. Okay, and then these ID field are set up when the process enters the state created in the fork system call.
वेन एवर द प्रोसेस इज क्रिएटेड, एट नंबर की स्टेट अगर आपको आपने देखी तो प्रोसेस कैन बी क्रिएटेड, वेन एवर द न्यू प्रोसेस इज क्रिएटेड देन दिस यूनिक आईडी दैट इज यू आई डी एंड द पी आई डी इज क्रिएटेड फॉर एवरी प्रोसेस. देन देन कम्स द इवेंट डिस्क्रिप्टर वेन द प्रोसेस इज स्लिपिंग. सो वॉट इज द इवेंट दैट आई एक्सप्लेन इन द ऑफलाइन क्लास इन द प्रीवियस क्लासेस. तो इवेंट क्या है, वॉट इज मीन बाई इवेंट. नाउ यू सी दिस राइट नाउ आवर गूगल मीट इज गोइंग ऑन, आवर ऑनलाइन सेशन इज गोइंग ऑन थ्रू गूगल मीट. सो दिस इज वॉट दिस इज द इवेंट, दिस इज वन इवेंट विच इज ऑकर्ड. ओके, कि यहाँ पे मैं लेक्चर दे रहा हूँ, आप सुन रहे हैं. सो दिस इज अ वन इवेंट, दिस गूगल मीट इज अ वन इवेंट. ओके, सो इवेंट इज वॉट, इवेंट इज असिंक्रोनस इन नेचर. माय डियर स्टूडेंट, ट्राई टू अंडरस्टैंड, इट इज असिंक्रोनस इन नेचर. सो अगर आप पूछेंगे सर व्हाट इज मीन बाय असिंक्रोनस, सो असिंक्रोनस का मतलब है कि जो कुछ रिलेटिव टाइमिंग को ऑकर्ड होता है, लाइक 10 o'clock माई लेक्चर स्टार्ट, at 11 o'clock my lecture finish. So a event which can be generated based on some signal, okay, based on some signal, jo kuch event signal pe generate hota hai, that is called as asynchronous event. Example maine aapko diya hai ki jaise 10 baje bell baj gayi, bell baj gayi matlab kya hua ki signal mil gaya, signal mil gaya to mera event generate ho gaya. So that is called as asynchronous event. ओके, सो इसके बारे में बहुत सारी चीजें कहने के लिए, डिस्क्राइब करने के लिए, लेकिन सब चीजें मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर सकता. वी आर हैविंग अ लिमिटेशन ऑफ आवर सब्जेक्ट. ओके, सो व्हाट इज द इवेंट, इवेंट दैट टुक प्लेस एट पर्टिकुलर टाइम. ओके, सो इवेंट व्हिच टुक प्लेस एट पर्टिकुलर टाइम एंड दैट इवेंट इज हैविंग अ डिस्क्रिप्टर. तो आपको दिखाई दे रहा है, यू कैन रीड what is the field in the process table, there is a event descriptor when process is slipping. So slip system call occur hone ke baad process goes into the slipping mode, that is the process is suspended. So suspended hone ke baad us dauran during that particular time, whatever the context of the process that will be saved, that is called as event descriptor. Okay, samajh mein aa raha hai na aapko? ओके, समझ में आ रहा है कि नहीं? ओके, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. क्लियर? नाउ द नेक्स्ट फील्ड इज शेड्यूलिंग पैरामीटर. शेड्यूलिंग पैरामीटर क्या रहता है? सो शेड्यूलिंग पैरामीटर अलाउज द कर्नल टू डिटरमाइन द ऑर्डर इन विच द प्रोसेस मूव्स टू द स्टेट कर्नल रनिंग एंड यूजर रनिंग. ओके, नॉर्मली प्रोसेस को शेड्यूल कौन करेगा? हु विल शेड्यूल द प्रोसेस? कर्नल विल शेड्यूल द प्रोसेस एंड इट रिक्वायर्स सम पैरामीटर. It requires some parameter to schedule that process by the kernel. Process को execute कौन करेगा? Process को execute करेगा processor, जिसे हम कहते हैं CPU, और kernel उसे schedule करता है. So kernel requires some scheduling parameter that allows the kernel to determine the order in which the process moves to the state called kernel running and user running. Okay? उसके बाद की फील्ड क्या है? देखो, अ सिग्नल फील्ड. देखो यहाँ पे सिग्नल फील्ड है. द सिग्नल फील्ड विच इन्यूमरेट द सिग्नल सेंड टू द प्रोसेस बट नॉट एट हैंडल. ओके, प्रोसेस को कुछ सिग्नल मिलते हैं. ओके, देर आर सिग्नल सिस्टम कॉल. माय डियर स्टूडेंट, देर इज अ सिग्नल सिस्टम कॉल, SIGNAL. दिस इज अ सिग्नल, सिग्नल सिस्टम कॉल अवेलेबल है यूनिक्स में. कि जब कभी वो सिग्नल, और कितने टाइप के सिग्नल है? बहुत टाइप के सिग्नल है. लाइक अलार्म इज अ वन सिग्नल, अलार्म. सो वेन एवर द अलार्म सिग्नल, दैट इज कॉल्ड एज SIGALRM. ओके, लेटर ऑन आगे जैसे हम बढ़ेंगे वैसे मैं आपको वो लिस्ट ऑफ सिग्नल भी दिखाऊंगा कि देर आर अ लिस्ट ऑफ सिग्नल विच कैन बी सेंड टू द प्रोसेस और प्रोसेस कैन जनरेट दैट सिग्नल. देखो बहुत सारी चीजें. सो देर आर टू मेनी थिंग्स. द प्रोसेस कैन जनरेट द सिग्नल, the process can send the signal, the process can receive the signal. Abhi jaise maine kaha ki alarm is a one signal, alarm. So kill is another signal, kill. The process can send the kill signal, abort signal, abort. Okay, termination signal, TERM, termination. Jo list maine bataya ki matlab maine abhi iska reference diya tha, wo list main aapko zarur dikhaunga. So there are types of signal. Okay,
So what are that this field? You can see a signal field enumerate the signal sent to the process but not yet handled. Enumerates का मतलब क्या है? So it describes enumerate मतलब a summary, a total execution which can take place while generating the signals. So that is called as a signal field which enumerate the signal to the process but not yet handled. इसका मतलब क्या है? Not yet handled मतलब सिग्नल तो जनरेट हुआ है. सिग्नल इज जनरेटेड बट इट नॉट एट हैंडल. तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको इस फील्ड में मिल जाएगी. द फील्ड इज सिग्नल फील्ड. एंड द नेक्स्ट वन इज वेरियस टाइमर. ओके देयर आर टाइमर्स ना. सो एज आई सेड दैट द इवेंट इज जनरेटेड, सिग्नल इज जनरेटेड, अ प्रोसेस इज कम्युनिकेटेड विद अदर प्रोसेस, प्रोसेस इज क्रिएटेड एंड द प्रोसेस इज स्विच फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर स्टेट. सो ऑल दिस थिंग आर टेक प्लेस एट पर्टिकुलर टाइम. टाइम को बहुत इंपॉर्टेंट है ऑपरेटिंग सिस्टम में, नॉट ओनली इन ऑपरेटिंग सिस्टम बट इन एंटायर कंप्यूटर इंजीनियरिंग ब्रांच, नॉट ओनली इन कंप्यूटर ब्रांच बट इन एंटायर इंजीनियरिंग फील्ड. आई कैन टेल एंटायर इंजीनियरिंग फील्ड इज हैविंग अ वेरी इंपॉर्टेंस रिलेटेड टू टाइम. इट्स अ टाइम दैट एग्जीक्यूट द प्रोसेस और इवेंट और एंटिटी और ऑब्जेक्ट और रिसोर्सेस एनीथिंग. सो तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन जरूरी है हमारे पास, मतलब कर्नल के पास वो टाइमिंग की इंफॉर्मेशन रहनी जरूरी है. सो दैट्स व्हाई वेरियस टाइमर्स गिव द प्रोसेस एग्जीक्यूशन टाइम, कर्नल रिसोर्स यूटिलाइजेशन टाइम. दीज आर यूज फॉर कैलकुलेशन ऑफ द प्रोसेस, दीज आर यूज फॉर कैलकुलेशन ऑफ द प्रोसेस शेड्यूलिंग प्रायोरिटी. वन फील्ड इन द यूजर सेट टाइमर यूज टू सेंड द अलार्म सिग्नल टू द प्रोसेस. देखो जो कुछ मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ दैट ऑल थिंग्स आर देयर. ओके सो सी द वेरियस टाइमर्स गिव्स द प्रोसेस एग्जीक्यूशन टाइम एंड द कर्नल रिसोर्स यूटिलाइजेशन. दीज आर यूज फॉर कैलकुलेशन ऑफ द प्रोसेस शेड्यूलिंग प्रायोरिटी. वन फील्ड इज यूजर सेट टाइमर. What is this? It is used to send an alarm signal. अभी मैंने कहा था ना आपको, so there is an alarm signal to the process. Okay, so that's it. These all things are nothing but entry in the process table. Okay, so these all things are nothing but the field in the process table. Okay, this thing is clear to everybody. Or any problem, you can ask me the problem at any time so that we can discuss on that. Okay, later on also you can send the message when you feel the difficulty or any problem. Okay, now we will move toward the next data structure, that is nothing but the U area. The U area contains the fields, some are covered previously as well. आपको याद है, आपको याद रहना चाहिए कि यूनिट नंबर दो में हमने देखा था प्रोसेस टेबल के बारे में, उसके बारे में हमने वो एंट्री क्या है उसका हमने वहां पे स्टडी किया था. सो सेम थिंग इज रिटन हियर, सम ऑफ देम आर कवर्ड प्रीवियसली. ओके जिस किसी ने भी वो ऑफलाइन लेक्चर अटेंड किया होगा उनको याद आएगा कि द यू एरिया फील्ड उसके बारे में हमने यूनिट नंबर दो में देखा, अच्छी तरह से हमने पढ़ा था. वापस हम उसको पढ़ते हैं कि वॉट द यू एरिया टेबल कंटेन. ओके दिस इज एक्चुअली अ डेटा स्ट्रक्चर ऑफ द कर्नल रिलेटेड टू द प्रोसेस. ओके नाउ सी वॉट इज द फर्स्ट फील्ड, वॉट इज द फर्स्ट फील्ड इन द यू एरिया टेबल. Now the U area contains the first field. A pointer in the process table identifies the entry that correspond to the U area. Okay, so it contains the pointer. अगर आपको वो kernel data structure की figure याद है तो वहां पे आपने देखा होगा कि U area से निकलकर process table में एक pointer, एक arrow आपने draw किया है. Okay, so that is nothing but a pointer. तो ये क्या point करता है? So the pointer in the process table identifies the entry that corresponds to the U area. क्योंकि U area में जो कुछ available है that is accessible to the process. और process table में जो कुछ available है that is accessible to the kernel. ये दोनों का difference अगर आपको समझ में आ गया तो आपको ये pointer का मतलब समझ में आएगा कि there is a pointer in the process table entry and that correspond to the U area. हर एक प्रोसेस के लिए एक एक पॉइंटर वहां पे U area में, that is the first field of the U area table, a pointer to the process table entry. Pointer that indicate that
the U area related to this process. A U area is related to another process. U area is related to the third, fourth, five, six, like this. So that is the pointer that identifies the entry that corresponds to the U area. Now next, it contains the real and the effective user ID, determines various privilege allowed to the process, such as file access right. Second field kya hai? Real and effective ID. What are these IDs? UID, group ID, okay? UID, group ID are nothing but the real and the effective user ID that determine the various privilege allowed the process, such as file access right. Okay? Uske baare mein hamari file access right, what is the privilege, ye sab humne unit number 2 mein padha hai. So I will not go in detail. Then the third field, it contains the timer field record, the time the process spent executing in the user mode and in the kernel mode. Jaise maine abhi shuru mein abhi maine kaha process table ke bare mein, time plays the important role. Har ek cheez jo hai wo execute ho rahi hai at particular time. So time plays a very important role. And U area also contain the timer field. वो क्या करता है? It records the time the process spent in user mode as well as in the kernel mode. Okay? So बहुत सारी चीजें आपको ये सब कुछ याद रखना है, because this is very important in the point of view of your examination. So what are the content of U area? What are the content of process table? ये सब कुछ जो भी मतलब in the online examination या फिर आपका ऑफलाइन एग्जामिनेशन में ये सब क्वेश्चन आपको आएंगे. देन व्हाट इज द नेक्स्ट फील्ड? द नेक्स्ट फील्ड इज इट कंटेन्स द एरे, इंडिकेट्स हाउ द प्रोसेस विश टू रिएक्ट टू सिग्नल. ओके, सिग्नल के बारे में हमने देखा है, सिग्नल जनरेटेड बाय द प्रोसेस और सिग्नल रिसीव्ड बाय द प्रोसेस. सिग्नल आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिग्नल्स. ओके, सो इट कंटेन्स द एरे, इट कंटेन्स द एरे दैट इंडिकेट हाउ प्रोसेस विश टू रिएक्ट टू द सिग्नल. Okay, देखो सब कुछ अवेलेबल है. दिस इज अ वेरी इंटेलिजेंट सिस्टम. ऑपरेटिंग सिस्टम के डेवलपर जो है, हु इज द डेवलपर ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम, हु डेवलप द ऑपरेटिंग सिस्टम? केन थॉमसन एंड डेनिस रिची. तो उन्होंने कितना काम किया होगा. ओके, हाउ मच वर्क दे डिड. ओके, सो दैट वी कैन यूज द ऑपरेटिंग सिस्टम वेरी इफिशियंटली हियर. हम यूज करते हैं, हम उसको बहुत आसानी से लेते हैं. वी आर टेकिंग इट वेरी लाइटली दैट आई एम यूजिंग द लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम. बट कितने माइन्यूट चीजें है वहां पे. देखो हाउ मेनी थिंग्स आर देयर व्हिच इवन कैन नॉट यू थिंक. अगर हमने ये सब्जेक्ट पढ़ा नहीं होता तो हमको ये समझ भी नहीं आता कि हाउ मेनी थिंग्स आर देयर, कितने चीजें ऑपरेटिंग सिस्टम में होती है. एंड दिस इज नॉट फॉर वन प्रोसेस, ये कितने प्रोसेस के लिए होते हैं, हम कितने प्रोसेस एग्जीक्यूट करते हैं, हम कितने एप्लीकेशन यूज करते हैं, हम कितने प्रोग्राम रन करते हैं, हम कितने चीजें हमारे कंप्यूटर लैपटॉप मोबाइल में करते हैं, वो हर एक चीज के लिए U area, process table, kernel, user, system call, all these things are executing and they play their vital and important role. And that's why we get the result. Iske baad humko result milta hai. Hum usse kehte hai ki my system is performing, my system gives the good performance, my system is working fine. Mujhe wo system pasand hai. I am liking my mobile, I am liking my laptop. Why we are calling this? Because all these things are working fine. अगर इसमें कुछ गलती हो गई, इफ समथिंग इज रॉन्ग हैपेंस इनसाइड द ऑपरेटिंग सिस्टम, देन द सिस्टम गिव्स द रॉन्ग परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस डिग्रेड. ओके, योर सिस्टम इज नॉट गिविंग द गुड रिजल्ट. तो हम उसे क्या कहते हैं? अ क्वालिटी ऑफ द मोबाइल इज नॉट गुड, अ क्वालिटी ऑफ द लैपटॉप इज नॉट गुड, सिस्टम इज नॉट फंक्शनिंग वेल. सो दैट इज नथिंग बट ऑल द फंक्शनिंग ऑफ दिस कर्नल डेटा स्ट्रक्चर, द यू एरिया, द प्रोसेस टेबल, कर्नल एंड मेनी मोर थिंग्स. ओके, so try to understand the context of the subject. This is very important. Aapko ye sab cheeze samajh mein aani chahiye. Okay, then the array indicates how the process wish to react to the signal. Next field kya hai? Dekho, the next field is the kernel, the control terminal field. Okay, it contains the control terminal field, identifies the login terminal associated with the process if one exists. Okay, dekho टर्मिनल के बारे में इंफॉर्मेशन है, कंट्रोल टर्मिनल के बारे में. लॉगिन आपने किस टर्मिनल से किया है? अभी आपको आपको याद है टीटीवाई कमांड, टीटीवाई कमांड. तो टीटीवाई कमांड अगर आपने एग्जीक्यूट किया तो आपका टर्मिनल का नंबर किसमें रहता है? स्लैश डेव स्लैश पीटीएस, स्लैश डेव स्लैश पीटीएस.
तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन यू एरिया टेबल में स्टोर रहती है। कंट्रोल टर्मिनल फील्ड आइडेंटिफाइज द लॉग इन टर्मिनल एसोसिएटेड विद द प्रोसेस इफ वन एग्जिस्ट। नेक्स्ट, इट कंटेन्स द एरर फील्ड, यू एरिया कंटेन द एरर फील्ड रिकॉर्ड्स एरर्स एनकाउंटर ड्यूरिंग द सिस्टम कॉल। देखो कभी कभी आपका एरर ऑकर हो सकता है। वी आर एग्जीक्यूटिंग द रीड सिस्टम कॉल, राइट सिस्टम कॉल, ओपन सिस्टम कॉल, क्लोज सिस्टम कॉल, फोर्क सिस्टम कॉल, मेनी सिस्टम कॉल्स आर देयर व्हेन एवर द सिस्टम कॉल्ड इज एग्जीक्यूटिंग। अगर वहां पे एरर आ चुकी है देन दैट एरर रिकॉर्ड्स विल बी स्टोर इन द एरर फील्ड ऑफ दिस यू एरिया। ओके, देन अ रिटर्न वैल्यू, नेक्स्ट फील्ड इज इट कंटेन्स द रिटर्न वैल्यू फील्ड व्हिच कंटेन्स द रिजल्ट ऑफ द सिस्टम कॉल। अगर सिस्टम कॉल सक्सेसफुली रन हो गया सो इट रिटर्न समथिंग। ओके, एवरी सिस्टम कॉल रिटर्न समथिंग, सो द रिटर्न वैल्यू इज स्टोर्ड इन द फील्ड दैट इज कॉल्ड एज अ रिटर्न वैल्यू फील्ड कंटेन द रिजल्ट ऑफ द सिस्टम कॉल। देन द इनपुट आउटपुट पैरामीटर डिस्क्राइब द अमाउंट ऑफ डेटा टू ट्रांसफर, द एड्रेस ऑफ द सोर्स और द टारगेट डेटा एरे इन यूजर स्पेस, फाइल ऑफसेट और इनपुट आउटपुट एंड सो ऑन। सो इनपुट आउटपुट पैरामीटर भी है। इनपुट आउटपुट पैरामीटर दैट डिस्क्राइब द अमाउंट ऑफ डेटा ट्रांसफर, कितना अमाउंट आप ट्रांसफर कर रहे, इनपुट ले रहे, आउटपुट ले रहे। ओके, ऑल दिस थिंग्स आर स्टोर्ड इन द इनपुट आउटपुट पैरामीटर। देन इट कंटेन द करंट डायरेक्टरी एंड द करंट रूट, डिस्क्राइब द फाइल सिस्टम एनवायरनमेंट ऑफ द प्रोसेस। देखो करंट रूट डायरेक्टरी, करंट डायरेक्टरी एंड करंट रूट डायरेक्टरी के बारे में इंफॉर्मेशन भी यू एरिया टेबल में अवेलेबल रहती है। एंड द यूजर फाइल डिस्क्रिप्टर टेबल, ओके, यूजर फाइल डिस्क्रिप्टर टेबल दैट रिकॉर्ड द फाइल द प्रोसेस हैज ओपन। उस प्रोसेस ने कितने फाइल ओपन की है, कौन सी फाइल ओपन की है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन कहाँ पे है, यूजर फाइल डिस्क्रिप्टर टेबल। उसकी फील्ड भी यहाँ पे यू एरिया में अवेलेबल है। एंड द नेक्स्ट वन इज लिमिट फील्ड, लिमिट फील्ड रिस्ट्रिक्ट द साइज ऑफ द प्रोसेस एंड द साइज ऑफ द फाइल इट कैन राइट। ओके, सो इट ऑल्सो कंटेन द लिमिट, लिमिट नथिंग बट द बाउंड्री। ओके, लिमिट किसके लिए, लिमिट दैट रिस्ट्रिक्ट द साइज ऑफ द प्रोसेस एंड द साइज ऑफ द फाइल दैट इट कैन राइट। नेक्स्ट वन इज अ परमिशन मोड फील्ड, मास्क द मोड सेटिंग ऑन फाइल्स ऑफ द प्रोसेस व्हिच क्रिएट। ओके, अ परमिशन मोड फील्ड व्हिच मास्क द मोड सेटिंग ऑन द फाइल द प्रोसेस क्रिएट। ओके, सो दिस थिंग्स आर देयर, ऑल थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी इंटरेस्टिंग। ऑल वी नीड टू पे अटेंशन, ऑल वी नीड टू पे अटेंशन एंड कॉन्सेंट्रेट वट एवर वी आर लर्निंग। हम क्या पढ़ रहे, यू एरिया कंटेन्स दिस मेनी फील्ड, कितने फील्ड है, इफ आई काउंट इट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 फील्ड आर देयर, 12 फील्ड। तो आपको क्या करना है, आपको इसे याद रखना है। आप कैसे याद रखेंगे इसको, आपको एक छोटा सा टेबल बनाना है, चार्ट क्रिएट करना है, चार्ट, एंड देन चार्ट कैन कंटेन द 12 फील्ड ऑफ दिस यू एरिया। उसको शॉर्टकट में लिखना है, आपको क्या लिखना है, फर्स्ट द पॉइंटर टू द प्रोसेस टेबल, सेकंड रियल एंड इफेक्टिव यूजर आईडी, थर्ड द टाइमर फील्ड, फोर्थ द एरे, फिफ्थ द कंट्रोल टर्मिनल फील्ड, सिक्स द एरर फील्ड, सेवन द रिटर्न वैल्यू, नेक्स्ट वन इज द इनपुट आउटपुट पैरामीटर, नेक्स्ट वन इज द करंट डायरेक्टरी एंड द रूट डायरेक्टरी, नेक्स्ट वन इज द यूजर फाइल डिस्क्रिप्टर टेबल, नेक्स्ट वन इज द लिमिट फील्ड एंड लास्ट वन इज द परमिशन मोड। इसके बारे में अगर आपने छोटा सा एक टेबल क्रिएट किया और आपके सामने रखा, देन यू कैन गेट द इंफॉर्मेशन व्हाट द यूजर एरिया टेबल, यू एरिया कहते हैं उसे, यू एरिया टेबल कंटेन्स। सिमिलर टाइप ऑफ चार्ट यू कैन प्रिपेयर फॉर प्रोसेस टेबल ऑल्सो। ओके, प्रोसेस टेबल में कितने फील्ड्स है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 फील्ड्स आर देयर, 7 फील्ड्स आर देयर इन द प्रोसेस टेबल। तो आपको ये इसका भी चार्ट बनाना है। अगर किसी ने सोचा तो आई कैन प्रिपेयर द चार्ट ऑफ दिस ऑल्सो, आई कैन प्रिपेयर द चार्ट ऑफ ऑल द स्टेट ऑफ द प्रोसेस, 9 स्टेट्स आर देयर। तो अगर आपने ये 3 चार्ट बनाए देन यू कैन गेट द इंफॉर्मेशन अबाउट और यू कैन क्लियर द टॉपिक प्रोसेस स्टेट एंड दिस ट्रांजिशन। ओके, सो दिस थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। एक इफेक्टिव टीचिंग लर्निंग होने के लिए आपको ये सब चीजें करनी पड़ती है। अगर आपने ये किया तो द बेनिफिट इज यूअर्स, यू कैन गेट द इनफ नॉलेज, इनफ इंफॉर्मेशन अबाउट यूर सब्जेक्ट। ओके, और ये सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन आपको क्यों चाहिए, क्यों, व्हाई वी रिक्वायर द इंफॉर्मेशन अबाउट आवर सब्जेक्ट, बिकॉज दैट इज योर जॉब, दिस इज योर जॉब, यू आर लर्निंग दिस सब्जेक्ट टू गेट द सम बेनिफिट, आपको कुछ बेनिफिट मिलना चाहिए। ऑपरेटिंग सिस्टम आप बाद में नहीं पढ़ सकते,
आप बोलेंगे सर हम कंपनी में जाकर हम कंपनी में जॉब करेंगे, वहां पे हम ये मॉरिस बैच का बुक निकालेंगे और वहां पे पढ़ेंगे व्हाट इज अ यू एरिया, तो दिस इज नॉट अ गुड गुड प्रैक्टिस. ओके, दिस इज नॉट अ गुड प्रैक्टिस बिकॉज अर्लियर इन द स्टूडेंट लाइफ व्हाट यू आर डूइंग देन. ओके, सो द इंडस्ट्री पर्सन और द इंडस्ट्री पीपल दे विल नॉट अलाउड यू टू गो एंड रीड द बुक बिकॉज दैट इज रॉन्ग प्रैक्टिस, दैट डिग्रेड यूर परफॉर्मेंस. ओके, सो व्हाट इज रिक्वायर्ड, व्हाट इज द गुड प्रैक्टिस. गुड प्रैक्टिस इज दैट राइट नाउ अभी ये चीजें आपको अंडरस्टैंड करनी है. तो आप बोलेंगे सर तो ये कहाँ पे यूज होगा, ये मुझे यूज है क्या नहीं, ऑलरेडी व्हाट एवर आई एम लर्निंग ये मुझे कंपनी में बेनिफिट है क्या नहीं. तो देखो स्टूडेंट, ओके, ट्राई टू अंडरस्टैंड. इफ यू आर सेइंग दैट आई एम वर्किंग एज अ डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, ओके, तो आपने अगर सोचा कि मुझे ग्रेजुएशन होने के बाद अगर कुछ डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर का जॉब मिल गया, सपोज सम स्टूडेंट्स आर इंटरेस्टेड इन डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, सम स्टूडेंट्स आर इंटरेस्टेड इन डेटा साइंस इंजीनियर, नेटवर्क इंजीनियर, देन लाइक मशीन लर्निंग इंजीनियर और क्लाउड कंप्यूटिंग इंजीनियर, आपको कौन सा भी जॉब मिला, कंपनी में आपने किसी भी पोस्ट पर अगर काम किया, अल्टीमेटली आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी टाइम को ऑपरेटिंग सिस्टम को इंटरफेयर करना ही पड़ेगा. आपका जो जॉब है दैट अल्टीमेटली एट एनी टाइम इनडायरेक्टली और डायरेक्टली कैन टच द कंटेंट ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम. विदाउट ऑपरेटिंग सिस्टम इट्स वेरी डिफिकल्ट टू एग्जीक्यूट एनी टास्क. ओके, आप बोलेंगे सर ये जरूरत नहीं है, हम ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं पढ़ेंगे, हम डायरेक्टली क्लाउड कंप्यूटिंग पढ़ेंगे, हम डायरेक्टली हमारा जो फेवरेट सब्जेक्ट है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग उसको पढ़ेंगे, तो ऐसा नहीं चलेगा. आपको फंडामेंटल जो है वो क्लियर करना ही पड़ेगा, आपको ये सब चीजें आपको अंडरस्टैंड करनी ही पड़ेगी, हाउ द ऑपरेटिंग सिस्टम बिहेव. ओके, सो मैं एग्जाम्पल देना चाहता हूँ यहाँ पे. देखो हमारे इस डिपार्टमेंट के स्टूडेंट थे जो नाउ फ्रॉम नाउ 16 17 ईयर आई एम टीचिंग हियर इन आवर डिपार्टमेंट. ओके, मेनी बैचेस पास आउट. सो लेटर ऑन द स्टूडेंट कम्स इन द कॉलेज एंड दे विजिट द कॉलेज, दे टॉक विथ अस. तो स्टूडेंट आते हैं, वापस आते हैं, कभी कभी उनका काम रहता है तो कोपरगाव जब आते हैं तो मिलते, आके मिलते. तो वैसे ही एक स्टूडेंट मुझे आकर मिला, उसे मैंने पढ़ाया था ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ा था. ओके, फाइनल ईयर में था, मैंने आपको कहा था कि ये सब्जेक्ट पहले फाइनल ईयर में था. तो वो फिर आने के बाद मुझे मिला और सर उसने कहा, मतलब हम डिस्कशन कर रहे थे तो उसने कहा कि सर आपने जो पढ़ाया वो मुझे कंपनी में अभी उसका यूज हुआ. मैंने मैंने कहा कि दैट्स वेरी गुड. तो उसने फिर आगे कहा कि सर क्या हुआ था कि मुझे मेरे कंपनी के हेड ने, मतलब जो उनका टीम लीडर रहता है, नॉर्मली देर इज अ टीम लीडर ना, देर इज अ टीम ऑफ द डेवलपर टीम, तो द टीम इज टीम मैनेजर, टीम लीडर इज देयर, टीम मेंबर्स आर देयर, प्रोग्रामर्स आर देयर, डेवलपर्स आर देयर, ऐसे बहुत सारे, एक 20 to 25 स्टूडेंट एम्प्लॉय की एक टीम रहती है जिनको टारगेट दिया जाता है. ओके, द कंपनी गिव द टारगेट टू देम. तो वो एक मेंबर था. तो नॉर्मली व्हाट हैपन, ही इज नॉट एबल टू एग्जीक्यूट द प्रोग्राम करेक्टली. उसको जो प्रोग्राम दिया था वो 100% सही था, उसमें कुछ भी एरर नहीं थी, लेकिन प्रोग्राम रन नहीं हो रहा था. प्रोग्राम रन नहीं हो रहा था वो, तो उसने एक दिन दो दिन बहुत उसका टाइम गया कि व्हाई व्हाट इज द एरर, व्हाई माय प्रोग्राम इज नॉट गिविंग द करेक्ट रिजल्ट. ओके, सो लेटर ऑन देन व्हाट हैपन, ही डिस्कसिंग विथ हिज फ्रेंड एंड देन, तो उनका कॉन्टेक्स्ट कुछ अलग रहेगा, मुझे अभी मतलब वो सिनेरियो में वहां पे प्रेजेंट नहीं था, लेकिन जो कुछ उनका कॉन्टेक्स्ट था, डिस्कशन करने के बाद उनको मालूम पड़ा अरे एक्चुअली द प्रॉब्लम इज इन द ऑपरेटिंग सिस्टम, द प्रॉब्लम इज इन द ऑपरेटिंग सिस्टम बिकॉज वॉट वी आर यूजिंग इज डायरेक्टली नॉट एक्सेसिबल बाय द कर्नल. ओके, सो दैट इज द फैक्ट, दैट इज द फैक्ट दैट कम्स. ओके, एंड दे आर वर्किंग ऑन अ नेटवर्क प्रोजेक्ट, दे आर एक्चुअली वर्किंग ऑन अ नेटवर्किंग प्रोजेक्ट, और उनको उनको प्रॉब्लम कहाँ फेस हुआ, कर्नल इज नॉट एबल टू एक्सेस द प्रोसेस. सो दैट इज द फैक्ट. सो बहुत सारे ऐसे चीजें आपको भी एक्सपीरियंस में आएंगी आगे जाकर आप जब कंपनी में जॉब करेंगे. सो अल्टीमेटली माय डियर स्टूडेंट, व्हाट इज इम्पोर्टेंट, डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये चीजें आपको कहीं ना कहीं आपको फेस करने ही पड़ेंगी बिकॉज यू आर अ कंप्यूटर इंजीनियर. तो दिस इज द राइट टाइम, अभी आपका स्टूडेंट लाइफ चल रहा है, यू आर इन द स्टूडेंट लाइफ, तो दैट इज द राइट टाइम टू लर्न ऑल दिस थिंग. ये चीजें आपको अभी पढ़नी है, अभी इसके बारे में सोचना है, अभी आपको ये सब चीजें लर्न करनी है, देन यू कैन
then you can get the information about that. Okay, so that is very important. Okay, so hope you can get all these things, because ये सब कुछ आपको बताना बहुत जरूरी है. ओके, इसी तरीके से हम सीखते हैं, इसी तरीके से हमसे इम्पोर्टेंट आपको इम्पोर्टेंस मालूम पड़ता है. अगर किसी ने आपको इम्पोर्टेंट नहीं बताया तो आपको भी मालूम नहीं पड़ता कि अरे ये इतना चीज़ है, ये इतनी छोटी सी चीज़ है लेकिन उसका इम्पोर्टेंस क्या है. ये कब मालूम पड़ता है? ये बाद में मालूम पड़ता है, ये बाद में मालूम पड़ता है कि जब हम उसके बारे में सोचते हैं. लेकिन अभी से इन छोटी छोटी चीज़ों को अगर आपने ध्यान दिया, देन दैट विल गिव यू द लॉट्स ऑफ बेनिफिट्स. ओके, सो नाउ वी विल स्टार्ट अवर सेकंड आर्टिकल ऑफ यूनिट नंबर 3, दैट इज लेआउट ऑफ द सिस्टम मेमोरी. ओके, सो लेआउट ऑफ द सिस्टम मेमोरी. Just a minute, okay? You just take 1 minute to read the sentence. Okay, I will drink water. Okay, so we will start our this second article, layout of the system memory. Okay, layout of the system memory. Layout of the system memory. See here. Now, what we are going to learn in this article is इस आर्टिकल का भी एक अलग इंपॉर्टेंस है, क्योंकि वो आपको इंटरनल मेमोरी का लेआउट कैसे, लेआउट ऑफ द फाइल सिस्टम हमने देखा है. लेआउट ऑफ द फाइल सिस्टम अगर आपको याद है तो यूनिट नंबर 2 में हमने देखा है, देर इज अ बूट ब्लॉक, सुपर ब्लॉक, आईनोड ब्लॉक एंड द डेटा ब्लॉक. दैट इज अ लेआउट ऑफ द फाइल सिस्टम. ओके, एंड नाउ दिस इज अ लेआउट ऑफ द सिस्टम मेमोरी. सिस्टम मेमोरी का स्ट्रक्चर कैसे है ये आपको अभी यहाँ पे अंडरस्टैंड करना है. रिलेटेड टू प्रोसेस, प्रोसेस को कंसीडर करके आपको इसको लर्न करना है. देखो अभी, ओके, व्हाट इज गिवन हियर, फिजिकल मेमोरी. द फिजिकल मेमोरी इज एड्रेसेबल. तो क्वेश्चन आएगा, सो व्हाट इज मीन बाय फिजिकल मेमोरी. फिजिकल मेमोरी क्या है? आपके कंप्यूटर में जो रैम चिप्स है, रैम आप उसे कहते हैं कि माय प्राइमरी मेमोरी, रैम, RAM, रैम. ओके, दैट रैम इज कॉल्ड एज द फिजिकल मेमोरी. फिजिकल मेमोरी इज एड्रेसेबल. एड्रेसेबल का मतलब क्या है? सो विच इज हैविंग अ एड्रेस. एड्रेस का मतलब क्या है कि मैंने बहुत बार कहा क्लासरूम में कि मेमोरी इज ऑर्गेनाइज इन टर्म्स ऑफ पेजेस एंड दैट पेज इज हैविंग अ एड्रेस. सो दैट इज कॉल्ड एज अ फिजिकल मेमोरी इज एड्रेसेबल. ओके, तो कैसे उसका एड्रेस रहता है? देखो नेक्स्ट लाइन में दिया है, स्टार्टिंग फ्रॉम ऑफसेट 0 गोइंग अप टू द अमाउंट ऑफ फिजिकल मेमोरी. 0 से लेकर आपकी मेमोरी की साइज कितनी है, अमाउंट ऑफ फिजिकल मेमोरी, 2 GB, 4 GB, 8 GB, 16 GB, 64 GB, 128 GB. तो जितने भी आपकी मेमोरी की साइज है वो पेजेस में डिवाइड रहती है, एंड दैट ईच पेज इज हैविंग अ एड्रेस. दैट इज नथिंग बट स्टार्टिंग फ्रॉम ऑफसेट 0 अप टू द अमाउंट ऑफ द फिजिकल मेमोरी. ओके, ये जनरल चीज है, ये आपको मतलब दिस इज अ वेरी जनरल दैट एवरीबॉडी शुड नो दिस थिंग. ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट फॉर अस.
प्रोसेस इन द यूनिक्स कंटेंट थ्री सेक्शन, अभी ये चीज आपको मालूम है, द प्रोसेस इन द यूनिक्स कंटेंट थ्री सेक्शन, कौन कौन से तीन सेक्शन है, टेक्स्ट है, डेटा है, स्टैक है. द प्रोसेस इन द यूनिक्स इज हैविंग दिस थ्री सेक्शंस. अभी उसमें टेक्स्ट क्या है, टेक्स्ट कंटेन द इंस्ट्रक्शन. ओके, टेक्स्ट कंटेन द इंस्ट्रक्शन, जो कुछ यूजर लिखेगा इंस्ट्रक्शन 1 2 3 4, दैट इज नथिंग बट इंस्ट्रक्शन इन द टेक्स्ट फील्ड. ओके, एंड दोज इंस्ट्रक्शन कुड रेफर टू अदर एड्रेस. ओके, तो इंस्ट्रक्शन क्या रेफर करेगा, इंस्ट्रक्शन विल रेफर द एड्रेस. अभी कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन में आपने पढ़ा होगा. ओके, आई होप दैट यू लर्न इन कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन दैट देर इज अ इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन इज हैविंग अ एड्रेस, मूव ए कॉमा बी. पढ़ा है कि नहीं आपने, मूव ए कॉमा बी, दैट इज हैविंग अ एड्रेस. तो एवरी इंस्ट्रक्शन इज हैविंग एड्रेस, एंड दिस इंस्ट्रक्शन कुड रेफर टू अदर एड्रेसेस. फॉर एग्जाम्पल, एड्रेस ऑफ डिफरेंट सब रूटीन्स, एड्रेस ऑफ ग्लोबल वेरिएबल इन द डेटा सेक्शन, और द एड्रेस टू द लोकल डेटा स्ट्रक्चर ऑन द स्टैक. ओके, सो दैट इज अ टेक्स्ट रीजन. टेक्स्ट रीजन कंटेन द इंस्ट्रक्शन दैट इज एड्रेसेबल टू अदर. ओके, रीड द सेंटेंस. Okay, all you have read the sentence carefully, because that is this is important. Why I ask you to read, because that gives you the idea that what is the actual content of the systems, the content of the syllabus. See here, so each instruction is having address. Now if the address generated by the compiler were to be treated as a physical address, it would be impossible to run more than one process at a time. कितने लोगों को ये सेंटेंस समझ में आया? ओके, हाउ मेनी स्टूडेंट गेट द मीनिंग ऑफ दिस सेंटेंस? व्हाट इज द सेंटेंस? आई रीड इट. ओके, इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन के बारे में मैंने आपको बताया. टेक्स्ट रीजन में क्या रहता है? टेक्स्ट रीजन इज हैविंग अ इंस्ट्रक्शन. ओके, एंड इंस्ट्रक्शन दैट रेफर द अदर एड्रेस, ईच इंस्ट्रक्शन रेफर द अदर एड्रेस. किसके लिए रेफर करता है वो? एड्रेसेस ऑफ डिफरेंट सब रूटीन्स, एड्रेसेस ऑफ ग्लोबल वेरिएबल्स, एड्रेसेस ऑफ लोकल डेटा स्ट्रक्चर ऑन द स्टैक. ओके, समझ में आ रहा है कि नहीं? सो इंस्ट्रक्शन रेफर द एड्रेस. अभी देखो नेक्स्ट सेंटेंस क्या पढ़ा मैंने, इफ द एड्रेस जनरेटेड बाय द कंपाइलर वेयर ट्रीटेड एज अ फिजिकल एड्रेस. अगर कंपाइलर ने एड्रेस जनरेट करता है, कंपाइलर एड्रेस जनरेट करता है, ये चीज आपको मालूम है क्या? कंपाइलर क्या काम कर, इट कंपाइल्स द हाई लेवल प्रोग्राम इनटू मशीन लेवल प्रोग्राम. तो ये कंपाइलेशन का जो प्रोसेस रहता है ना, उसे एड्रेस ट्रांसलेशन भी कहते हैं. ओके, इट जनरेट द एड्रेस ऑफ दैट इंस्ट्रक्शन. ओके, एड्रेस ऑफ दैट डेटा, एड्रेस ऑफ दैट सब रूटीन, एड्रेस ऑफ दैट डेटा स्ट्रक्चर, एड्रेस ऑफ लोकल वेरिएबल, ये जनरेट होता है. अगर कंपाइलर ने कंपाइलेशन करने के बाद फिजिकल एड्रेस जनरेट किया, तब क्या होता है? तब देखो, इट वुड बी इम्पॉसिबल टू रन मोर देन वन प्रोसेस एट अ टाइम. अगर कंपाइलर ने कंपाइलेशन करने के बाद फिजिकल एड्रेस जनरेट किया, then it is impossible to run more than one process at a time, because the address could overlap. Address overlap हो जाएगा ना, because address is limited और instruction ये ज्यादा है. अगर हर एक instruction के लिए physical address generate की करने की कोशिश की, तो that will be overlap and it is impossible to execute your program. Even if the compiler tried to address this problem by using heuristic, it could be difficult or impractical. Okay, I hope that the students are getting this thing, because in the first attempt it is difficult to understand. लेकिन मैंने purposely ये आपको टेक्स्ट बुक, मतलब जो ई नोट्स हमने बनाए हैं, उसमें से मैं आपको रीड करके बता रहा हूँ. मतलब क्या होगा कि आपको ये अंडरस्टैंड हो जाएगा. तो वॉट इज द कंपाइलर, वॉट इज इट जॉब, वॉट इज द इंस्ट्रक्शन, वॉट इज इट जॉब, वॉट इज द फिजिकल एड्रेस, वॉट इज इट जॉब, ये चीजें आपको समझ में आनी चाहिए. ओके,
तो फिजिकल एड्रेस अगर कंपाइलर ने जनरेट किया देन इट इज इम्पॉसिबल टू एग्जीक्यूट मोर देन वन प्रोसेस एट अ टाइम बिकॉज द एड्रेस कुड ओवरलैप. ओके सो आई अपील टू एवरीबडी दैट फर्स्ट ऑफ ऑल रीड दिस सेंटेंस वंस अगेन. ओके नाउ क्लियर. अभी ये जो प्रॉब्लम है जनरेशन ऑफ द फिजिकल एड्रेस, टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम कर्नल ट्रीट्स द एड्रेस गिवन बाय द कंपाइलर एज अ वर्चुअल एड्रेस. टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम ऑफ फिजिकल एड्रेस कर्नल ट्रीट्स द एड्रेस एज अ एड्रेस गिवन बाय द कंपाइलर एज अ वर्चुअल एड्रेस. ओके कर्नल क्या करेगा, कर्नल ट्रीट्स द एड्रेस जनरेटेड बाय द कंपाइलर एज अ वर्चुअल एड्रेस. तो व्हाट वर्चुअल एड्रेस क्या है ये भी समझ में आना चाहिए ना, वर्चुअल एड्रेस क्या है. ओके सी हियर, इट इज गिवन हियर, व्हेन अ प्रोग्राम स्टार्ट एग्जीक्यूटिंग द मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट ट्रांसलेट द वर्चुअल एड्रेस टू द फिजिकल एड्रेस. कंपाइलर डज नॉट नीड टू नो विच फिजिकल एड्रेस द प्रोसेस विल गेट. फॉर एग्जाम्पल टू इंस्टेंसेस ऑफ द सेम प्रोग्राम could be executing in the memory using the same virtual address but different physical address. The subsystem of the kernel and the hardware that cooperate to translate the virtual to physical address comprises the memory management. Okay, layout topic ka naam kya hai, layout of the system memory. So what the kernel will do, kernel will treat the address generated by the compiler as the virtual address. Okay, कर्नल क्या करेगा, कर्नल दैट ट्रीट्स द एड्रेस जनरेटेड बाय द कंपाइलर एज द वर्चुअल एड्रेस. तब क्या होगा, जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा तो मेमोरी मैनेजमेंट विल ट्रांसलेट द वर्चुअल एड्रेस टू द फिजिकल एड्रेस. ओके वर्चुअल एड्रेस टू द फिजिकल एड्रेस. तो इससे क्या होगा कि कंपाइलर डज नॉट नीड टू नो विच फिजिकल एड्रेस द प्रोसेस विल गेट. कंपाइलर को अभी कोई जरूरत नहीं है कि विच फिजिकल एड्रेस द प्रोसेस विल गेट, ये याद रखने के लिए या उसके ऊपर वर्क करने के लिए. फॉर एग्जाम्पल टू इंस्टेंसेस ऑफ द सेम प्रोग्राम, प्रोग्राम इज हैविंग डिफरेंट इंस्टेंसेस, टू इंस्टेंसेस ऑफ द सेम प्रोग्राम कुड बी एग्जीक्यूटिंग इन द मेमरी यूजिंग द सेम वर्चुअल एड्रेस बट डिफरेंट फिजिकल एड्रेस एंड द सब सिस्टम इन द कर्नल एंड द हार्डवेयर दैट कोऑपरेट टू ट्रांसलेट. देयर इज अ सब सिस्टम, आपके प्रोसेस कंट्रोल सब सिस्टम में मेमोरी मैनेजमेंट का एक सब टॉपिक था ना, प्रोसेस कंट्रोल सब सिस्टम में एक मेमोरी मैनेजमेंट था. सो दैट मेमोरी मैनेजमेंट विल रिस्पॉन्सिबल फॉर ट्रांसलेशन ऑफ दिस वर्चुअल एड्रेस टू द फिजिकल एड्रेस. ओके दिस इज व्हाट, दिस इज द इंट्रोडक्शन टू योर टॉपिक लेआउट ऑफ द सिस्टम मेमोरी. ओके इसके बारे में ये इंट्रोडक्शन है कि व्हाट इज द एड्रेस, व्हाट इज द वर्चुअल एड्रेस, व्हाट इज द फिजिकल एड्रेस. तो फिजिकल एड्रेस याद रखने को कंपाइलर को जरूरत नहीं है, कंपाइलर विल जनरेट द एड्रेस एंड कर्नल ट्रीट दैट एड्रेस एज अ वर्चुअल एड्रेस एंड देन दैट वर्चुअल एड्रेस इज ट्रांसलेटेड इनटू फिजिकल एड्रेस. कौन करेगा ये ट्रांसलेशन, ये ट्रांसलेशन करेगा मेमोरी मैनेजमेंट सब सिस्टम. मेमोरी मैनेजमेंट सब सिस्टम विल ट्रांसलेट ऑल दिस थिंग्स. ओके नाउ नाउ देयर इज इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट इज रीजन इज देयर, रीजन एवरीबॉडी नोज व्हाट इज मीन बाय रीजन. तो मेमोरी मैनेजमेंट आपको अभी इंट्रोडक्शन मिल गया, इंट्रोडक्शन में आपको क्या याद रखना है, आपको याद रखना है दैट द टेक्स्ट रीजन इज देयर, टेक्स्ट रीजन कंटेन द इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन रेफर द एड्रेस, एड्रेस इज द फिजिकल एड्रेस बट कंपाइलर कैन नॉट कॉन्सेंट्रेट ऑन द फिजिकल एड्रेस. अगर उसने फिजिकल एड्रेस पे कॉन्सेंट्रेशन किया तो दो से ज्यादा प्रोग्राम रन नहीं हो सकते. तो कर्नल क्या करेगा, कर्नल ट्रीट्स द एड्रेस एज अ वर्चुअल एड्रेस and translate that address into the physical address by memory management subsystem. yahan tak aapko samajh mein aa chuka hai. abhi now next point is region. what is a region? okay now you see in the unix system divides its virtual address space in logical separated region. abhi previously hum region padha hai, text region, data region, stack region.
लेकिन अभी उसको डिटेल में पढ़ना है, डिटेल में. तो व्हाट इज द डिटेल एक्सप्लेनेशन अबाउट द रीजन? द यूनिक सिस्टम डिवाइड्स इट्स वर्चुअल एड्रेस स्पेस इन लॉजिकली सेपरेटेड रीजन. नाउ व्हाट इज द रीजन? द रीजन्स आर कंटिन्यूअस एरिया ऑफ द वर्चुअल एड्रेस स्पेस. अ रीजन इज लॉजिकली डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट व्हिच कैन बी शेयर्ड. द टेक्स्ट, डेटा एंड स्टैक आर यूजुअली सेपरेटेड रीजन्स. इट इज कॉमन टू शेयर द टेक्स्ट रीजन अमंग द इंस्टेंसेस ऑफ द सेम प्रोसेस. ओके, तो वर्चुअल एड्रेस जो हमने ऊपर देखा है, वर्चुअल एड्रेस कर्नल ट्रीट्स द एड्रेस एज अ वर्चुअल एड्रेस एंड ट्रांसलेट इट इनटू द फिजिकल एड्रेस. उस वर्चुअल एड्रेस को डिवाइड किया जाता है रीजन्स में. रीजन क्या है? रीजन आर द कंटिन्यूअस एरिया ऑफ द वर्चुअल एड्रेस स्पेस एंड टिपिकली देयर आर टेक्स्ट रीजन, डेटा रीजन, स्टैक रीजन. ओके, नाउ नेक्स्ट पैराग्राफ. नेक्स्ट पैराग्राफ इज वेरी इंपॉर्टेंट. सी हियर, द रीजन टेबल इन ट्री. नाउ देयर इज अ रीजन टेबल. हमने डेटा स्ट्रक्चर ऑफ द कर्नल में पढ़ा है सेकंड यूनिट में. सो देयर आर द रीजन टेबल. सो द रीजन टेबल इन ट्री कंटेन इन द फिजिकल लोकेशन एट विच द रीजन इज स्प्रेड एंड ईच प्रोसेस कंटेन. हर एक प्रोसेस के लिए क्या रहता है, देखो अभी ये सेंटेंस इंपॉर्टेंट है. ईच प्रोसेस कंटेन्स अ प्राइवेट पर प्रोसेस रीजन टेबल दैट इज कॉल्ड एज प्रिजन. प्रिजन, ओके, यू रिमेंबर द वर्ड प्रिजन. ओके, हर एक प्रोसेस के लिए क्या रहता है, ईच प्रोसेस कंटेन द प्राइवेट पर प्रोसेस रीजन टेबल, उसे क्या कहते हैं, प्रिजन कहते हैं. प्रिजन, ओके, ये वर्ड आपको याद रखना है, प्रिजन. व्हाट इज द प्रिजन? प्रिजन कंटेन्स द प्रिजन एंट्री कंटेन्स द पॉइंटर टू एन एंट्री इन द रीजन टेबल एंड कंटेन द स्टार्टिंग वर्चुअल एड्रेस ऑफ द रीजन. Prisons are stored in the process table or the U area or separately allocated in the memory according to the implementation. Prison entries contain access permission, read only, read write, read execute. Prison and the region structure is analogous to the file table and the in-core inode table. Dekho, prison table and region table, inode table and file table say equivalent hai, same hai, like file table and inode table. But since the prison are specific to the process, okay, prison table is private to the process. However, the file table is global and region can shared among the processes. Okay, so yahan pe aapko ye prison per process region table, that is called as prison. Ye prison ka jo full form hai, पर प्रोसेस रीजन टेबल, उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी. तो देर आर ईच प्रोसेस, हर एक प्रोसेस के लिए ये प्रिजन टेबल रहता है, प्रिजन टेबल. ओके, नाउ एग्जांपल दिया है, देखो यहाँ पे एग्जांपल दिया है और आपको फिगर द्वारा, डायग्राम द्वारा ये चीजें समझ में आ जाएंगी. तो सी हियर, पर प्रोसेस रीजन टेबल, पर प्रोसेस रीजन टेबल फॉर प्रोसेस ए एंड पर प्रोसेस रीजन टेबल फॉर प्रोसेस बी. ये प्रोसेस ए एंड प्रोसेस बी. Process A is having text region, data region, stack region, and each is having the address, no? Each text is having address, that is the offset 8K, 16K, 32K, this is the process A, and then each that region will point to particular region. Prision table points to region. Dekho, ye per process region table hai, that contains the virtual address, right? Hai na? It contains the virtual address space. ओके, आपने ऊपर पढ़ा है, आपने क्या पढ़ा है ऊपर, इट कंटेन्स कंटिन्यूअस एरिया ऑफ द वर्चुअल एड्रेस स्पेस. ओके, तो ये वर्चुअल एड्रेस है, उसको टेक्स्ट रीजन, डेटा रीजन, स्टैक रीजन, ये किसमें, पर प्रोसेस रीजन टेबल दैट पॉइंट्स टू द रीजन. देखो यहाँ पे राइट हैंड साइड में रीजन दिखाया है, रीजन बी, रीजन ए, रीजन सी, रीजन डी, रीजन ई. ओके, सो द टेक्स्ट रीजन पॉइंट्स टूवर्ड्स ए. Here, now both process, process A and process B, वो क्या कर रहा है, A को share कर रहा है, text region of process A, text region of process B, that pointers towards the same region. That is possible because virtual address is there. Virtual address can point towards, so more than one process can share the same address. That is possible because of the address translation mechanism जो हमने ऊपर पढ़ा है introduction में. Okay, so this is a concept of This is a concept of region is independent of memory management policy. एक बार वापस आपको अच्छी तरह से इसको देखना है. Try to understand the meaning of the figure. If you are having any problem, you can ask the question in the chat box.
If you feel that something is wrong or something is difficult to understand, you can raise the question immediately. See the figure. देख रहे हैं आप सब लोग, ओके? इज देयर एनी प्रॉब्लम? इज देयर एनी प्रॉब्लम टू एनीबडी टू अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट ऑफ रीजन, प्रीजन? टॉपिक का नाम क्या है? लेआउट ऑफ द सिस्टम. लेआउट ऑफ द सिस्टम इज द नेम ऑफ द टॉपिक. सॉरी, लेआउट ऑफ द मेमोरी. लेआउट ऑफ द सिस्टम मेमोरी इज द नेम ऑफ द टॉपिक. एंड वी आर लर्निंग वॉट इज region and what is the region. Okay, now here I will stop. You are having another lecture. I will take your attendance and then you can leave one by one. Okay, just a minute. Today is 25th March. Roll number 82. Present, sir. Roll number 83. Present, sir. Immediately you leave the meeting and join to the another class. Roll number 84. Present, sir. 85. Present, sir. 86. Present, sir. 87. Present, sir. 88. Present, sir. 89. 90. Present, sir. Present, sir. 91. Present, sir. 92. Present, sir. 93. Present, sir. 94. Present, sir. 95. Present, sir. 96. 96. 97. Present, sir. 98. Present, sir. 99. Present, sir. Present, sir. 101. Present, sir. 102. Present. 103. Present. 104. Present. 105. 106. 107. Present, sir. 108. Present, sir. 109. Present, sir. 110. 11. Present, sir. 12. Present. 13. Present. 14. Present, sir. 15. Present, sir. 16. 17. 18. Present, sir. 19. Present, sir. 20. Present, sir. 21. Present, sir. 22. Present, sir. 23. Yes, sir. 24. 25. Present, sir. 26. 27. Present. 28. Present. 29. Present, sir. 30. 31. Present, sir. 32. Present, sir. 33. Present, sir. 34. Present, sir. 35. 36. Present, sir.
37, 38, 39, present, 40, 41, present sir, 42, 43, present sir, 43, present sir, 44, present sir, 45, present sir, 46, present sir, 47, 48, present sir, 49, so 47 present, present sir, 50, 150, 51, 52, present sir, 53, present sir, 54, present sir, 55, present sir, 56, present sir, 57, present, present sir, 58, 158, 162, One 163, present sir, 176, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84. Anybody remember? Present sir. What is your number? So 111. What is your number? 147 sir. 147. 147, just a minute. 147. 147. Pranav Vivari. Yes. Next. Yes, sir. Access Powers roommate, sir. Next, next. Anybody remain? Okay. Thank you very much for joining the meeting.